الحمد لله الذي فضل سيدنا مولانا محمدا على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلوثين الخطائين الهالكين شفيعا فصلى الله تعالى عليه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة سبحان الله أصحاب الجنة هم الفائزون آمنت بالله آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سنیو ان سے تم مدد مانگو سنیو ان سے تم مدد مانگو شرک و بدعت بکا کرے کوئی کیا بات ہے اور نام جپتے رہو عبید ان کا سبحان اللہ نام جپتے رہو عبید ان کا گرچہ جل کر بھنا کرے کوئی گرچہ جل کر بھنا کرے کوئی برادران اسلام معزز سامعین کرام ہم عمر دوستو نوجوان ساتھیو قابل احترام بزرگو عزیز بچو اسلام کی حیادار با عزت ماؤں اور بہنوں کچھ عرض و معروض سے پیشتر دل کی اتھاہ گہرائیوں کے ساتھ عشق رسالت کے سمندر میں ڈوب کر بارگاہ سرکاری مدینہ سرور قلب و سینہ احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ کرم میں جھوم جھوم کر پورا مجمع ایک ساتھ مل کر والہانہ عاشقانہ غلامانہ خادمانہ ایماندارانہ انداز میں جھوم جھوم کر با آواز بلند دائیں سے لے کر بائیں تک اور بائیں سے لے کر دائیں تک لیف رائٹ چھوڑ کر لیف سے لے کر رائٹ تک اور رائٹ سے لے کر لیف تک سارے احباب اہل سنت ملے جلے انداز میں درود و سلام کا نذرانے محبت پیش کر لیں اللهم صل على سيدنا شفيعنا طبيبنا طبيب قلوبنا مولانا محمد الباري وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وبارك وسلم حضرات آج ہماری اور آپ کی یہ انتہائی خوش نصیبی ہے اور جماعت نور الاسلام کے ذمہ داران کی خصوصیت کے ساتھ خوش نصیبی ہے اور گوئندی کہ سارے خوش عقیدہ مسلمانوں عاشق غوث و خواجہ رضا کے لیے سعادت کی بات ہے اور یہ عظیم مژدہ جاں فضا ہے کہ آج آپ کے سامنے بنفس نفیس اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت کی جسمانی یادگار نبیر اعلی حضرت شہزاد ریحان ملت حضرت بابرکت حضرت والا درجت حضرت علامہ قاری الحاج الشاہ محمد تسلیم رضا خان صاحب قبلہ جو برائلی شریف میں تصنیفات اعلی حضرت اور تصنیفات مفتی اعظم ہند علیہ رحمت و رضوان اور دیگر علماء اہل سنت کے تصانیف کو عوام اہل سنت تک پہنچانے کے لیے امام احمد رضا لائبریری کی بنیاد بھی حضرت نے رکھی
तो बानी इमाम अहमद रजा लाइब्रेरी भी हैं और नबी रहे आला हजरत भी हैं और शहजादे रहाने मिल्लत भी हैं जिनकी जियारत आप अपने माथे की निगाह से कर रहे हैं। सुभान अल्लाह। आज फकीर अपने वादे के मुताबिक गुफ्तगू वही करेगा। मैंने जैसा कि कल वादा किया था कि जन्नती फिरका कौन है और इसी कि हिमायत ताईद किताबो सुन्नत से दलील आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फाजले बरेलवी ने फराहम फरमाया है और आज उन्हीं के शहजादे के सामने उसी चरागे मोहब्बत को मैं आपके दिलों के अंदर जलाना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ज़हनो फिक्र को हाजिर फरमाए। टाइम रोजाना मेरे लिए कम ही हो जाता है। आकाए नेमत दरियाए रहमत इमाम इश्को मोहब्बत कंदुल करामत जबलुल इस्तकामत गवासे बहरे मारिफत सैयदी सरकारे आला हजरत मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह और बुलंद आवाज से बोलिए सुभान अल्लाह। कौन आला हजरत? आला हजरत वही इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमतो व रिजवान बनफसे नफीस बजाते खुद जाहिरी जिस्म के साथ मदीनतुल मुनव्वरा ज़ादहल्लाहु शरफ़ं व तकरीमा हाजिर हैं। बारगाहे रिसालत मआब है और एक शाने तगज़्ज़ुल लिए बड़ी अजीम नात आला हजरत ने बारगाहे मुस्तफा में पेश की थी। इरशाद फरमाते हैं वो सुवे लाला जार फिर से। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जरा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप इतना तेज बोले कि आवाज हम तक आए। वो सुवे लाला जार फिरते हैं और तेरे दिन आए बहार फिरते। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आए रात तू काबिले मुबारकबाद है, आए दिन तू काबिले मुबारकबाद है, आए चांदो सूरज तुम काबिले मुबारकबाद हो, आए आसमान के तारों तुम काबिले मुबारकबाद हो, आए फलक के सितारों तुम काबिले मुबारकबाद हो, आए चांदो सूरज तुम काबिले मुबारकबाद हो कि हम तो आज और तुम्हें रोजाना हाजिरी का मौका मिल रहा है। सुभान अल्लाह। रोजाना हाजिरी की सआदत मयसर हो रही है। वो सुवे लाला जार फिरते हैं और तेरे दिन आए बहार फिरते हैं और आज आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने इस नात के अंदर हर शेर में फिरने का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया है और तकरीबन हर हर शेर में फिरने के लफ्ज को इस्तेमाल फरमा कर अलग अलग माना में इस्तेमाल फरमाया है। मैंने तो लखनऊ की सरजमीन पर नदवा के करीब एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस इमाम अहमद रजा कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें ताजुश शरिया हजूर अजहरी मियां साहब किबला भी जलवा घर थे। मैंने उस मौके पर यह जुमला अदा किया था। इस शेर के हर शेर में फिरने का लफ्ज है और तकरीबन अलग अलग माना में इस्तेमाल फरमाया है। इसके फसाहतो बलागत का जवाब नहीं दे सकते हो लेकिन आज आप गौर करेंगे तो फिरने वाले बहुत नजर आते हैं। नगर नगर फिरते हैं, डगर डगर फिरते हैं, शहर शहर फिरते हैं, जगह जगह फिरते हैं, इधर उधर फिरते हैं, खोली खोली फिरते हैं, रूम रूम फिरते हैं। अरे बोलो गोइंडी के मुसलमानों, फिरते हैं कि नहीं फिरते हैं? और फिर फिर करके कहीं ये कहा जाता है कि हजरत साहब से कह दीजिए कि मसलक से हट करके कुछ इस्लाही गुफ्तगू करें। मैं पूछना चाहता हूँ ये इस्लाह मसलक में है कि नहीं है? इस्लाह मसलक में है और नबी के मोहब्बत का पैगाम भी मसलक में है। ये सब के मजमुआ का नाम मसलक है। आओ जरा ज़हनो फिक्र को हाजिर करो। फिरने वाले बहुत फिरते हैं, इधर उधर फिरते हैं, दर बदर फिरते हैं, मारे मारे फिरते हैं, जलीलो खार फिरते हैं, इधर उधर फिरते हैं। आखिर बात क्या है, वजह क्या है? तो मसीहुद्दीन नहीं कहता, आला हजरत ने सबब बता दिया। अरे ये इधर उधर इसलिए फिरते हैं, वजह ये है कि जो उनके दर से यार फिरते हैं, जो उनके दर से यार फिरते हैं, अरे दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। बेशक दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। कोई कलाई को पकड़ करके और कह सकता है मसीहुद्दीन मेरा फिरना तुमको नजर आया लेकिन तुमको अपना फिरना नहीं नजर आता है। कभी बंगाल फिरते हो, कभी कश्मीर फिरते हो, कभी बिहार फिरते हो, कभी यूपी में फिरते हो, कभी महाराष्ट्र में फिरते हो, कभी कलियर जाते हो, कभी अजमेर फिरते हो, कभी बरेली में फिरते हो, कभी
मारहरा में फिरते हो, कभी पीलीभीत में फिरते हो, कभी बगदाद में फिरते हो, तो तुमको हमारा फिरना नजर आया और तुमको अपना फिरना नजर ना आया तो हजरत फकीर बड़ी वजाहत के साथ आला हजरत सरकार के हवाले से कहेगा, ये जहां फिरते हैं आपको आला हजरत ने पता बता दिया, लेकिन ये अहले सुन्ना और ये सुन्नी कहां फिरते हैं? आला हजरत फरमाते हैं, मैं उस गली का गटा हूं जिसमें, मैं उस गली का गटा हूं जिसमें, अरे मांगते ताजदार फिरते नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्रे शोदाए करबला, मसलके आला हजरत अल्लामा मसीउद्दीन साहब क़िबला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत ज़हन को हाजिर फरमाएं, आवाज बढ़ाइए या तो माइक ही हटाइए। दुरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदना शफीअना मौलाना मुहम्मद बारी को सलीम, सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व बारक व सल्लम। अगर आज मेरे मुअल्ला हाजिरी हुई, कहने वाले ने कहा ये तो कब्र को सजदा कर लिया। आला हजरत सरकार के यहाँ हाजिर हुए, ये तो कब्र को सजदा कर लिया। साबिरे पाक के यहाँ गए, ये तो कब्र को सजदा कर लिया। बगदाद मुअल्ला गए, ये तो कब्र को सजदा कर लिया। आज यही जुमले का सहारा लेकर के सुन्नियों को कहा जाता है ये कब्र पुजवा पार्टी है। आज मैं ये साबित करूंगा ये कब्र पुजवा पार्टी नहीं बल्कि ये जन्नती पार्टी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अगर जन्नती पार्टी से ताल्लुक है तो मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, और बड़ा नवाज से बोलिए। जब तक के फकीर साबित नहीं कर देगा मैं कुर्सी से उठ नहीं सकता। ये कब्र पुजवा पार्टी नहीं बल्कि ये जन्नती पार्टी है। बेशक सुभान अल्लाह। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, और जरा बड़ा नवाज से बोलो। ज़हन पे हाजिर फरमाइए, मैं आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फखरे ज़मीनो ज़मन सरमाए इल्मो फन जिनके लिए कहा जाता है ये मुजद्दिदे दीन नहीं है बल्कि ये मुजद्दिदे बिदअत है माअल्लाह रब्बिल आलमीन, मैं अर्ज करना चाहूंगा बारगाहे रिसालत मआब में आला हजरत सरकार बनफ्से नफीस हाजिर है। एक पाकीजा तमन्ना है, एक पाकीजा आरजू है, एक पाकीजा ख्वाहिश है, एक पाकीजा आरजू है। अर्ज करते हैं ए सरकार, ख्वाब ने ख्वाब में करम फरमाया है और ए मेरे आका जलवा दिखाया है। अहमद रजा की तमन्ना है कि जीते जी होशो हवास के साथ और माथे की नजर से ए मेरे आका पर्दा हट जाए और अहमद रजा दीदार कर ले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ए मेरे सरकार जलवा दिखाए, पर्दा हटाए, तमन्ना पे तमन्ना, आरजू पे आरजू, ख्वाहिश पे ख्वाहिश, तमन्ना पे तमन्ना, आखिरकार दरियाए करम जोश में आता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मोहब्बत से बोलो, दरियाए करम जोश में आया। तारीख बताती है कि हिजाबात हट जाते हैं और जीते जी होशो हवास के साथ आला हजरत सरकार के चेहरे का दीदार कर लेते हैं, सरकार के चेहरे का दीदार कर लेते हैं। हजरत यहीं से नबी का इख्तियार भी साबित होता है और मेरे सरकार का हयात भी साबित। सुभान अल्लाह बेशक हक है। अब यहीं पर ठहरो, जमाले जहां आ रहा आला हजरत के सामने है जिनका ये इल्जाम है कि भाईलवी पार्टी ये कब्र पुजवा पार्टी है, मैं कहूंगा होश का इलाज करो और तारीख के चेहरे पर धूल मत डालो। आला हजरत के अमल को देखो, नबी का चेहरा सामने है, आला हजरत की मोहब्बत की जबान खुलती है। अर्ज करते हैं पेशे नजर वो नौबहार, सुभान अल्लाह सुभान, पेशे नजर वो नौबहार, सजदे को दिल है बेकरार, अरे रोकिए सर को रोकिए, हाँ यही इम्तिहान। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रोकिए सर को रोकिए, हाँ यही इम्तिहान है। अगर आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने कब्र को पूजने का हुक्म दिया होता, अगर कब्रों के इबादत का हुक्म दिया होता, अगर कब्रों के परस्तिश का हुक्म दिया होता, अगर कब्रों के सजदा करने का हुक्म दिया होता, तो जब नबी का जलवा देखा था तो सर को झुका देते, सजदा कर लेते। मगर आला हजरत फरमाते हैं ए अहमद रजा, सजदा दो तरह का होता है, एक सजदा इबादत है और एक सजदा ताजीमी है। इबादत का सजदा खुदा को किया जाएगा, गैर खुदा को चाहे वो नबी हो, चाहे वो रसूल हो, चाहे वो वली हो, चाहे वो गौस हो, चाहे वो कुतुब हो, गैर खुदा को इबादत का सजदा करना ये शिर्क है और शिर्क इतना बड़ा गुनाह है। इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क
शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है और गैरुल्लाह को ताजीम का सजदा करना नाजायज व हराम है। अगर कोई ताजीम का सजदा गैरुल्लाह को करता है तो गुनहगार होगा, नाजायज व हराम है गैरुल्लाह को ताजीम का सजदा करना। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, पेशे नजर वो नौबहार, सजदे को दिल है बेकरार, रोकिए सर को रोकिए। हाँ यही इम्तिहान है, यानी आला हजरत का इम्तिहान आज बारगाह मुस्तफा में हो रहा है। अगर सजदा कर लेते हैं तो शरीयत से जाते हैं, इसलिए कि आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने खुद ही एक किताब लिखी है जिसका नाम अज़्ज़ुब्दतु ज़किया फी तहरीमे सुजूदित तहिया है, जिसमें फरमाते हैं गैरुल्लाह को इबादत का सजदा करना ये शिर्क है, ये कुफ्र है, और गैरुल्लाह को ताजीम का सजदा करना ये नाजायज व हराम है। गोया आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने कब्रों को पूजने का हुक्म नहीं दिया, कब्रों के सजदा का हुक्म नहीं दिया। अब आज आला हजरत का इम्तिहान बारगाहे मुस्तफा में हो रहा है, अगर सजदा कर लेते हैं तो शरीयत से जाते हैं, शरीयत की तलवार लटक रही है, अगर सजदा करते हैं तो शरीयत की तलवार चल जाएगी, और अगर सजदा नहीं करते हैं तो बज़ाहिर मोहब्बत का तकादा है। ए अहमद रज़ा, बगैर देखे दुरूद पढ़ते थे, पढ़वाते थे, बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ए अहमद रज़ा, बगैर देखे सलाम पढ़ते थे, पढ़वाते थे, दूर थे सलाम पढ़ते थे, पढ़वाते थे, और आज तो बिल्कुल करीब आ चुके हो, आज अनदेखे का मामला नहीं है, माथे की नजर से देख रहे हो। ए अहमद रज़ा, अगर आज भी दुरूद ही सलाम पढ़ते हो तो आखिर देखे अनदेखे में फर्क क्या रहेगा, दूरों करीब में फर्क क्या रहेगा। आला हजरत का इम्तिहान आज बारगाह मुस्तफा में हो रहा है, सजदा कर लेते हैं तो शरीयत से जाते हैं, और सजदा नहीं करते हैं तो बज़ाहिर मोहब्बत कदा होती है। हमें आज देखना यह है कि आला हजरत का जो इम्तिहान नबी की बारगाह में हुआ, इस इम्तिहान में कहां तक के कामयाब हैं। याद करो गोइंदी के मुसलमानों, अरे इसी इम्तिहान में कामयाबी का नतीजा है कि आला हजरत को आला हजरत, आला हजरत के शहजादे, इनका दर्जा बहुत बुलंद, आला हजरत का गुलाम जिस मैदान में जाता है तो फतहो कामयाबी का झंडा गाड़ देता है, नारे फतहो कामयाबी का झंडा, नारे रिसालत उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत सादरे बरेलवी का इम्तिहान आज नबी की बारगाह में हो रहा है, जरा इस इम्तिहान की कामयाबी देखो और आला हजरत का फैसला देखो, और यहीं से अकीदा लो, ये सुन्नी कबर पूजने वाली पार्टी नहीं है, कबर को पूजने को शिर्क हम कहते हैं, और इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, बेशक शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। याद करना आला हजरत एक दूसरी जगह फैसला करते हैं, ऐशो के दिल है, क्या बात है, सुभान अल्लाह, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, फरंदाबाद से बोलिए, आए शौक है दिल, आए दिल घबराना है, क्या बात, आए दिल परेशान ना हो, आए दिल मुस्तरिब ना हो, आए दिल आलम इस्तराम में ना हो, आए दिल, आए दिल, आए शौक है दिल, ये सजदागर, सारे लोग मेरी तरफ देखें, आए शौक है दिल ये सजदागर, उनको रवा नहीं, अच्छा वो सजदा कीजिए सर को खबर ना हो, अच्छा वो सजदा कीजिए सर को खबर ना हो। मतलब ये है ए अहमद रज़ा, अगर शरीयत ने पाबंदी लगाई है तो सर के सजदा पर पाबंदी लगाई है, मगर दिल के सजदा पर कोई पाबंदी नहीं लगाई है, दिल के सजदा पर कोई पाबंदी नहीं लगाई है। लिहाजा ए अहमद रज़ा, सर झुके खुदा की बारगाह में, और ये दिल झुके मुस्तफा की बारगाह में, ये दिल झुके मुस्तफा की बारगाह में। आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत का आलम यह है कि शामिल अगर नमाज में हुब्बे रसूल है तो दरबारे हक में फिर वो इबादत कबूल है। या रब मेरा नसीब चमकता दिखाई दे, और मेरा गुले उम्मीद महकता दिखाई दे, सजदा जहां करूं वही काबा दिखाई दे, और सजदे से सर उठे तो मदीना दिखाई दे, सजदे से सर उठे तो मदीना दिखाई दे, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बोलिए बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, तो मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह, और बड़ा नवाज से बोलो, अल्लाह का इरशाद है, खुदा का फरमान है, ला यस्तवी अस्हाबुन नारी व अस्हाबुल जन्ना, अल्लाह का मोहब्बत से बोलिए, जन्नती और जहन्नमी बराबर नहीं, अरे मोहब्बत से बोलो, बेशक जन्नती और जहन्नमी बराबर नहीं, अल्लाह ने जन्नत को भी पैदा फरमाया,
जहन्नम को भी पैदा फरमाया, जन्नत और के रास्ते को पैदा फरमाया, जहन्नम के रास्ते को पैदा फरमाया, जो जन्नत के रास्ते पर चल रहे हैं उनको भी पैदा फरमाया, जो जहन्नम के रास्ते पर चल रहे हैं उनको भी पैदा फरमाया। मेरी तकरीर का एक एक जुमला बहुत गौर से समाप्त फरमाइए। हर चीज का खालिक और मालिक अल्लाह है। जहन में एक बात आती है कि आखिर सबका खालिक अल्लाह है। जन्नत को खुदा ने पैदा फरमाया, जहन्नम को खुदा ने पैदा फरमाया, जन्नत के रास्ते को खुदा ने पैदा फरमाया, जहन्नम के रास्ते को खुदा ने पैदा फरमाया। हमें इंसानों को अक्ल अता फरमाई ताकि गलत और सही में तमीज कर सकें, और अक्ल ना काफी हो तो बंदों के हिदायत के लिए रसूल को पैदा फरमाया, नबी को पैदा फरमाया, वहादी को पैदा फरमाया। हजरात जहन को हाजिर करना। अब सवाल जहन में आता है, क्या जहन्नमी और जन्नती बराबर हैं? तो कुरान पर हम सारे मुसलमानों का ईमान है, कुरान के नुक्ते नुक्ते पर ईमान है, कुरान के जेरो जबर पर ईमान है, कुरान के रुकू रुकू पर ईमान है। बोलो मुसलमानों, ईमान है कि नहीं है? पूरा मजमा हाथ उठाकर बता दे। हम सब का ईमान अल्लाह के कलाम कुरान पर है। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। से बोलो, कुरान पर है ईमान। मैं कुरान से पूछता हूँ, ए कुरान तू बता, क्या जन्नती और जहन्नमी क्या ये दोनों बराबर हैं? कुरान फरमाता है, ला यस्तवी अस्हाबुन नार व अस्हाबुल जन्ना। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से बोलो, सुभान अल्लाह। जन्नती और जहन्नमी ये बराबर नहीं। दूसरा सवाल जहन में आता है, चलो ठीक, जन्नती जहन्नमी बराबर नहीं, मगर कामयाब कौन है? कामयाब कौन है? आया जन्नत के रास्ते पर चलने वाला कामयाब है या जहन्नम के रास्ते पर चलने वाला कामयाब है? मेरी मत मानो, पैदा करने वाले खुदा की मानो। सुभान अल्लाह, मेरी मत मानो, पैदा करने वाले खुदा की मानो, उसके कलाम कुरान की मानो। अल्लाह फरमाता है, अस्हाबुल जन्नती हुमुल फाइजून, और जो जन्नती है वही कामयाब है। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जो जन्नती है वही कामयाब है, जो जन्नती है वही कामयाब है। मगर मसला ये है, आज यही नारा सबकी जबान पर है। बोलो गोइंडी के मुसलमानों, है कि नहीं है? सबकी जबान। अहले सुन्नत का तो ऑलरेडी दावा है ये, हम जन्नती। सुन्नी कहे हम जन्नती, वहाबी कहे हम जन्नती, शिया कहे हम जन्नती, गैर मुकल्लिद कहे हम जन्नती, बहाई कहे हम जन्नती, बाबाई कहे हम जन्नती, मिर्जाई कहे हम जन्नती, एहरारी कहे हम जन्नती, खाकसारी कहे मैं जन्नती, अहले हदीस कहे मैं जन्नती, अहले कुरान कहे मैं जन्नती, चक्रालवी कहे मैं जन्नती, खारजी कहे मैं जन्नती, अमर जितना कलमा पढ़ते हैं जितने लोग सब कहते हैं मैं जन्नती। बोलो कहते कि नहीं कहते हैं? मेरी पार्टी, निजात का रास्ता मेरा रास्ता, मुक्ति का रास्ता मेरा रास्ता, शांति का रास्ता मेरा रास्ता, जन्नत में ले जाने वाला रास्ता मेरा रास्ता। अरे बोलो, बात सही है कि नहीं सही है? सबका दावा है। अब एक सादा लौह इंसान जो दीन की मालूमात ज्यादा नहीं रखता है, अब वो असमंजस में पड़ गया, वो वर्ताए हैरत में पड़ गया। मौला ये भी कहते मेरा रास्ता जन्नत का, ये भी कहते मेरा रास्ता जन्नत का, वो भी कहते मेरा रास्ता जन्नत का, वो भी कहते मेरा रास्ता जन्नत का, और सबकी पर कलमा है। हम किसकी माने और किसकी ना माने? बाद लोग तो ये कहते हम क्या जाने कौन जन्नती है कौन जहन्नमी है। चलो ये कहकर दामन बचा लिए। कुछ लोग कहते हैं कि आखिरकार जब सब कहते हैं तो हम किसको किसको कहते चलेंगे। लेकिन एक गोइंदी के मुसलमानों, मैं इस वक्त न बरेली चलना चाहता हूँ, न देवबंद चलना चाहता हूँ, बल्कि बम्बई की सरजमीन से मैं सीधे मदीना ले चलना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है। मोहब्बत से बोलो, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। एक बात अर्ज करूंगा, अपने नबी से पूछो, ए मेरे सरकार, सबका दावा मैं जन्नती मैं जन्नती मैं जन्नती मैं जन्नती, तो आका आप ही बयान फरमा दीजिए कौन जन्नती। क्या बात है, सुभान अल्लाह। मोहब्बत से बोलो, ए मेरे सरकार, आप ही फरमाइए कौन जन्नती। मेरे आका हैं, सहाबा को खिताब फरमाते हैं, ए मेरे सहाबा सुनो, बनी इसराइल के 72 फिरके थे, 77 एक उम्मती अला 73 फिरकतन कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला फिरकतन वाहिदा। वाह, क्या बात, सुभान अल्लाह। मोहब्बत से बोलो, सुभान अल्लाह, और बुलंद आवाज से बोलो, सुभान अल्लाह। नबी फरमाते हैं, ए सहाबा, बनी इसराइल के 72 फिरके थे, 77 एक उम्मती अला 73 फिरका
और मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। अरे बोलो, मालूम है कि नहीं मालूम है? कितने फिरके होंगे? 73 फिरके होंगे। कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला फिरकतन वाहिदा, सब जहन्नमी मगर 73 में एक जो होगा वही जन्नती। बेशक बेशक। मोहब्बत से बोलो, 72 जहन्नमी और एक जन्नती, 72 जहन्नमी और एक जन्नती, जन्नती। अब मसला ये है, सब इसी हदीस को पढ़ते हैं, वो एक जो जन्नती वो मैं हूँ, वो एक जो जन्नती वो मैं हूँ, वो एक जो जन्नती वो मैं हूँ, वो एक जो जन्नती वो मैं हूँ। बोलो, सबका दावा है कि नहीं है? अरे बोलो मेरे भाइयों, यही हदीस में नहीं पढ़ी जाती है, हम सुन्नी भी पढ़ते हैं। वो एक फिरका जो जन्नती है वो मैं हूँ, वह हबी भी कहते हैं। वो एक फिरका जो जन्नती वो मैं हूँ, गैर मुकल्लिद भी कहते हैं। वो एक फिरका जो जन्नती वो मैं हूँ, शिया भी कहते हैं। वो एक फिरका जो जन्नती वो मैं हूँ, सबका दावा है कि वो एक फिरका जो जन्नती है वो मैं हूँ। मैंने कहा सुनो, मैं बरवक किसी की ना मानूंगा, पूछो नबी से ए मेरे सरकार, वो एक जो जन्नती वो कौन है? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत खूब। वो एक जो जन्नती है वो कौन है? सहाबा ने अर्ज किया है मेरे आका, 73 में 72 जहन्नमी और एक जन्नती, सबका दावा होगा वो एक मैं हूँ, वो एक मैं हूँ, वो एक मैं हूँ, वो एक मैं हूँ, वो एक मैं हूँ। तो ये मेरे आका, हम कैसे पहचाने उसकी पहचान क्या है, उसकी अलामत क्या है, उसकी निशानी क्या है? वो एक फिरका जो जन्नती है वो कौन है? नबी फरमाते हैं वमा अना अलैहि व असहाबी, कयामत तक के मेरे और मेरे सहाबा के अकीदे पर जो रहेगा वही मुसलमान जन्नती। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। फकीर एक जुमले में अहले सुन्नत की तारीफ करना चाहेगा, वमा अना अलैहि व असहाबी का जो मिसदाक है वही बड़े नबी। वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वही अहले सुन्नत वल जमात है। बेशक। जो नबी और सहाबा के तरीके का और उनके अकीदे पर जो होगा वही कयामत तक के मुसलमान जन्नती होगा। सुभान अल्लाह। तेरा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। अब मसला यहाँ आया, चलो ठीक है, जो सहाबा के अकीदे पर होगा वही जन्नती। बेशक। अब जुमले की हिफाजत करो, लिखने वालों लिखो, टाइप करने वालों टाइप करो, दिल की तख्ती पर नक्श कर हजर करो। अहले सुन्नत के जितने अकाइद हैं, जिसके वजाहत आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने फरमाई है, वो सारे अकाइद बरेली का खाना सर। और बोला नवाज से बोलो, यही भारत की सरजमीन है, दिल्ली की सरजमीन है। हालात बदलते हैं, दो जमातें आमने सामने हैं। पूछने वाले ने पूछा, ये किसका मिंबर है? कहा ये वहाबी का है। सामने एक दूसरा मिंबर, ये किसका है? कहा अहले सुन्नत का है। क्या होगा? मुनाजरा होगा। हालात बदले, फिर दो मिंबर लगे, ये किसका है? ये गैर मुकल्लिद का है। ये सामने किसका मिंबर है? अहले सुन्नत का है। क्या होगा? मुनाजरा होगा। फिर हालात ने करवट लिए, दो मिंबर सत्ते हैं आमने सामने, ये किसका मिंबर है? ये खारजी का है। सामने वाला किसका है? ये अहले सुन्नत का है। क्या होगा? मुनाजरा होगा। फिर हालात बदलते हैं, तारीख ने करवट लिया, दो मिंबर सत्ते हैं, ये किसका है? ये खाकसारी का है। सामने वाला किसका है? अहले सुन्नत का है। क्या होगा? मुनाजरा होगा। फिर हालात ने करवट लिए, दो मिंबर सत्ते हैं, ये सामने वाला किसका है? कादियानी का है। ये मुकाबिल में मिंबर किसका है? अहले सुन्नत का है। क्या होगा? मुनाजरा होगा। फिर हालात बदलते हैं, तारीख ने करवट लिया, दो मिंबर लगते हैं, सामने वाला किसका है? ये एहरारी का है। मुकाबिल में किसका है? अहले सुन्नत का है। क्या होगा? मुनाजरा होगा। अरे गोइंडी के मुसलमानों, नबी के मोहब्बत का चराग सीने में जलाओ, तासुब के ऐनक को फोड़ दो, अदावत के शीशे को चकनाचूर करो, और नबी के मोहब्बत का चराग हाथ में लेकर के हक को तलाश करो कि उधर कहीं है। क्या बात है, क्या नुक्ता है, वाह। उधर कहीं है,
और सबके मुकाबिल में अहले सुन्नत वही है। सच है, मैं कुछ ना कहूंगा, हदीस आपके सामने, तारीख आपके सामने, फैसला कर लो कि उधर कई है और अहले सुन्नत सबके मुकाबिल में तनहा अकेले है। फैसला करो कि जो 72 हैं सब एक तरफ हैं और जो एक है वो सबके मुकाबिल में नजर आता है। नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आज कोई अपनी कसरत पर नाज ना करे, अपने तकसुर पर गुरूर ना करे, उनका कई एक होना ये जहन्नमी होने की दलील है और सुन्नी का एक होना यही जन्नती होने की दलील है, यही जन्नती होने की दलील है। इसलिए तो आला हजरत फरमाते हैं, मोमिन है जो उनकी इज्जत पे मरे दिल से, मोमिन है जो उनकी इज्जत पे मरे दिल से और तादीम भी करता है तो नजदी मरे दिल से, वल्लाह जो सुन लेंगे फरियाद तो पहुंचेंगे, अरे इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से। सुभान अल्लाह, ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह और बुलंद आवाज से बोलो। लेकिन कल कोई मेरी तकरीर में मीम मेख निकाल सकता है? मौलाना ने दावा किया है कि साहब जो अहले सुन्नत के अकीदे हैं वही सहाबा के अकीदे हैं। तो सुनो, अहले सुन्नत का अकीदा है अल्लाह ने नबी को इल्मे गायब दिया है, दिया है बेशक बेशक। तो मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह और बड़ा नवाज से बोलो। लेकिन कल कोई मेरी तकरीर में मीम मेख निकाल सकता है? मौलाना ने दावा किया है कि साहब जो अहले सुन्नत के अकीदे हैं वही सहाबा के अकीदे हैं। तो सुनो, अहले सुन्नत का अकीदा है अल्लाह ने नबी को इल्मे गायब दिया है, दिया है बेशक बेशक। अगर अकीदा है तो मोहब्बत से बोलो अल्लाह ने नबी को इल्मे गैब दिया है। नबी का इल्मे गैब अताई है, खुदा का इल्मे गैब जाती है। आला हजरत अद-दौलतुल मक्किया बिल मादतिल गैबिया में तहरीर फरमाते हैं, खुदा के लिए इल्मे गैब जाती, नबी के लिए अताई, और अगर कोई नबी के लिए जाती माने तो ये शिर्क। बेशक। तो एक जुमला मैं अर्ज करूंगा, वहां भी जिसको शिर्क कहते हैं वो शिर्क है नहीं, और जो शिर्क है उसको समझा नहीं, बेशक नहीं समझे, जो शिर्क है उसे समझा नहीं, और जिसे शिर्क कहते हैं वो शिर्क ही नहीं। तो हम अहले सुन्नत का अकीदा है अल्लाह ने नबी को इल्मे गैब दिया है। पूरा मजमा बोले इल्मे गैब अल्लाह ने नबी को दिया है। अब ये है अहले सुन्नत का अकीदा। मैंने दावा किया है जो सुन्नियों का अकीदा है वही सहाबा का अकीदा। बेशक बेशक। अब जरा सा हम ढूंढें कि नबी के ताल्लुक से इल्मे गैब के मसले में सहाबा का क्या अकीदा है। तो याद करो मौला अली शेरे खुदा, ला मोहब्बत से बोलो, इमाम हसन हुसैन के वाली, सुभान अल्लाह, दामाद मुस्तफा, खलीफा रसूलुल्लाह, सुभान अल्लाह, मौला अली शेरे खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम का जमाना है। एक मुनाफिक जिसके जबान पर कलमा है और दिल में कुफ्र का तोता है, उसने नबी के इल्मे गैब पर एतराज किया। बात शुदा शुदा मौला अली शेरे खुदा तक पहुंचती है कि एक मुनाफिक ने नबी के इल्मे गैब पर एतराज किया है, मौला अली को जलाला गया, मौला अली को जलाला गया। फरमाया ऐलान करो मदीना के सारे मुसलमान मस्जिद नबवी में जमा हो जाए। वाह सुभान अल्लाह। खुद मिंबर पे बैठ गए, फरमाते सलूनी अम्मा दून अर्श, ए लोगो तुम नबी के इल्म की बात करते हो, आज अली से जो चाहो वो पूछो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी के इल्म की बात करते हो, आज अली से जो चाहो वो पूछो। यहीं पर ठहरो मुसलमानों और जहन को हाजिर करो। मुनाफिक ने नबी के इल्म गैब पर एतराज किया,
मौला अली को जला लाया। ऐ गोयाई के मुसलमानों यही तेवर लेकर जाओ, पता चला कि इल्मे गैब पर एतराज करना ये मुनाफिक की आदत है, और एतराज को सुनकर आलमे जलाल में आना ये मौला अली की सुन्नत है, ये मौला अली की सुन्नत है। दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मुरव्वत कीजिए, गैस में जल जाए बेदीनों के दिल, या रसूल अल्लाह की कसरत कसरत कीजिए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मौला अली शेर खुदा करम अल्लाह ताला वजहुल करीम जलवा कर रहे हैं, फरमाते सलूनी अम्मा दुनल अर्श, आज मुझसे जो चाहो वो पूछो। एक शख्स खड़ा हुआ अर्ज किया, ए हजरत अली आपका दावा है जो चाहो वो पूछो, तो एक चीज पूछना चाहता हूँ। वाह सुभान अल्लाह। फरमाते कहो क्या कहना चाहते हो। अर्ज किया सरकार एक बात बताओ, आपने अल्लाह को देखा है, आपने खुदा को देखा है। जहन को हाजिर फरमाइएगा। मौला अली शेरे खुदा सर झुकाते हैं, थोड़ा तवक्कुफ फरमाते हैं, सरे नाज उठाते हैं, इरशाद फरमाते हैं, ए पूछने वाला सुन ले, अली जब सर को सजदे में रखता है तो उस वक्त तक के सर को नहीं उठाता जब तक के तजल्लियात रब्बानी का दीदार नहीं कर लेता है, तजल्लियात रब्बानी का दीदार नहीं कर लेता। ऐ गोइंदी के मुसलमानों ऐलान कर दो आला हजरत के सदके में, जब अली के इल्म का यह हाल है तो नबी के इल्म का क्या हाल होगा, नबी के इल्म का क्या हाल होगा। इसलिए तो आला हजरत फरमाते हैं और कोई गैब क्या तुमसे नहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बोलिए बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, तो मोहब्बत से बोलो। और बात इल्मे गैब की आई है तो क्यों ना मसला बिल्कुल साफ ही कर दूं। बोलो तैयार हैं आप लोग, अगर तैयार है तो जरा हाथ उठाओ। माशाल्लाह, हाथ को नीचे करें। अल्लाह के प्यारे नबी, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। हजरत मूसा आला नबी जना रही सलातु व तस्लीम अर्ज करते हैं, रब्बे अरिनी अंजुर इलैक, या अल्लाह अपना जलवा दिखा दे मैं देखना चाहता हूँ। सुभान अल्लाह। रब का इरशाद होता लम तरानी, ए मूसा तुम मुझे हरगिज नहीं देख सकते। इसरार बढ़ा, हजरत मूसा आला नबी जना रही सलातु व तस्लीम कोहे तूर तशरीफ ले जाते हैं, 40 यौम रहते हैं। अल्लाह ने तूर पहाड़ पर अपने जलवे की तजल्ली फरमाई, सारे लोग इधर मुतवज्जे हो जाएं, तजल्ली फरमाई और उस तजल्ली की एक झलक का दीदार हजरत मूसा ने किया। उस तजल्ली के एक झलक का दीदार हजरत मूसा ने किया, अल्लाह की जात को नहीं देखा, तजल्ली के एक झलक को देखा। और आलम यह है फखर्रा मूसा सायका, हजरत मूसा बेहोश होकर जमीन पे काबे नजारा ना ला सके, एक जलवे के एक झलक को देखा। लेकिन जब तूर से वापस होने लगे हुक्म होता है पैगंबर मूसा अब तुम्हारी नजर वो नजर नहीं है जो पहले की नजर थी, अब ये नजर तो वो नजर है जिसने अल्लाह का जलवा देखा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। ये नजर वो नजर है जिसने अल्लाह का जलवा देखा। ए मूसा अब तुम्हारी नजर में इतना जलाल है कि जो तुम्हारी नजर देखेगा उसकी आंख फूट जाएगी, आंख बह जाएगी, हल्के चश्म से आंख निकल आएगी, अपने चेहरे पर निकाब डाल ताकि लोगों की डायरेक्ट नजर आपकी नजर से ना मिले और लोगों की आंख ना बहे। हजरत मूसा वापसी में अपने चेहरे पर नकाब की पट्टी डालते हैं, घर तशरीफ लाए, आपकी बीवी आपकी शरीके हयात हजरत सफूरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा कि चेहरे पर नकाब की पट्टी है। अर्ज किया हुजूर नकाबे रुख पलटिए और चेहरे का जलवा दिखाइए। हजरत मूसा के चेहरे पर नकाब की पट्टी है, अर्ज करती है हजरत सफूरा ए हजरत मूसा क्या कोई अपनी बीवी से पर्दा करता,
क्या कोई अपनी बीवी से पर्दा करता है? हजरत मूसा फरमाते ए सफूरा, ये मूसा की नजर वो नजर नहीं है जिसे तू देखा करती थी, अरे ये नजर वो नजर है जिसने अल्लाह का जलवा देखा है। अब इसमें इतना जलाल है कि ए सफूरा अगर मेरे नजर को देखोगी तो तुम्हारी आंख फूट जाएगी, अल्लाह आंख पहचाएगी, ताबे नजारा ना लापा होगी। हजरत सफूरा ने अर्ज किया ए हजरत मूसा, जब ये बात है तब तो जरूर देखूंगी। क्या बात, जब ये बात है तब तो जरूर देखूंगी। हजरत मूसा फरमाते हैं सफूरा आंख बहेगी, आंख निकल आएगी। हजरत सफूरा ने अर्ज किया ए हजरत मूसा, आंख रहे या जाए मगर अब तो सफूरा उस नजर को देखेगी जिस नजर ने अल्लाह का जलवा देखा है, जिस नजर ने अल्लाह का जलवा देखा है। हजरत मूसा फरमाते हैं अगर नहीं मानती हो तो लो मैं अपने चेहरे से नकाब की पट्टी हटाता हूँ। हजरत मूसा नकाबे रुख पलटने वाले हैं, उधर हजरत सफूरा ने अपने आंख पर एक हाथ रख लिया कि जाए तो एक ही जाए, सही जाए तो एक ही जाए, हटे नकाबे रुख। तारीख बताती है हजरत मूसा ने नकाबे रुख को हटाया, हजरत सफूरा की नजर ने देखा, नजर से नजर मिली, आंख बाहर आ गई, अल्लाह अकबर, आंख बाहर, मगर इस आंख के निकलने में इतनी लज्जत मिल गई कि फौरन दूसरी आंख से हाथ को हटा दिया। सुभान अल्लाह, हाथ को हटा दिया, जहन को हाजिर फरमाइएगा। अब दूसरे हाथ को जब हटाया तो दूसरी आंख बाहर और पहली अंदर, वाह सुभान अल्लाह, और आन की आन में दूसरी भी अंदर, और अब दोनों आंखें इतनी रोशन कि पहले जो बिनाई थी उसके कई गुना रोशनाई मिल गई है, रोशनाई मिल गई है। अब लगातार टकटकी बांधकर मुसलसल कंटिन्यू हजरत सफूरा हजरत मूसा की नजर को देखती है, ना आंख बहती है, ना आंख फूटती है, ना हल्के चश्म से निकलती है। आखिर बात क्या है? इसलिए कि पहले जो नजर खुदा ने दी थी वो आलम के नजर के लिए, और आंख बहने के बाद खुदा ने जो नजर दी है उस नजर को देखने के लिए जिस नजर ने अल्लाह का जलवा देखा है, जिस नजर ने अल्लाह का जलवा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत ये हजरत मूसा ने अल्लाह के तजल्लियात में से एक जलवे के एक झलक को देखा, तो नजर में जलाल का आलम ये है। मगर जरा मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और देखो जमाल का आलम क्या है, जमाल का आलम क्या है। फरमाया गया कि अल्लाह के जलवे को हजरत मूसा की नजर ने देखा, तो जमाल का आलम यह है काले पहाड़ पर काली रात में काली चींटी को 30 मील की दूरी से देख लेते थे। ऐ मुसलमानों, बड़ी मोहब्बत के साथ अर्ज करना चाहूंगा, बात सच हो तो मानो, जब हजरत मूसा अल्लाह के जलवों में से एक झलक का दीदार करें तो नजर के जमाल का आलम यह है। तो मेरे नबी ने खाली जलवा नहीं देखा, लामका गए और बगैर पर्दा के खुदा की जात को देखा है, खुदा की जात को देखा है। तो बोलो मेरे नबी के नजर के जमाल का आलम क्या होगा। इसलिए आला हजरत फरमाते हैं और कोई गैब क्या तुमसे नहा हो फला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे। लेकिन आज पर्चे दिए जाते हैं, सवाल किया जाता है, ये देखो मिल गया मिल गया, क्या मिल गया? अरे बस एक बात मिल गई, एक रिवायत मिल गई। मैंने कहा भाई क्या मिल गई रिवायत? का देखो ना, ये नबी ने सहाबी से पूछा है, तो अगर नबी जानते, अगर नबी को इल्मे गायब होता तो क्यों पूछते? बोलो सवाल होता है कि नहीं होता? ये देखो नबी ने पूछा, अगर नबी को इल्मे गायब होता तो नबी क्यों पूछते? तो मैं कहूंगा अगर ये फलसफा बिल्कुल 100% सही है, पूछना ना जानने की दलील है, तो आपका सबका अकीदा है कि अल्लाह को इल्मे गायब है। अरे बोलो है कि नहीं है? अलीमुन बेजाती सुदूर है, अल्लामुल गुयूबे व शहादा है। तो अल्लाह ने हजरत मूसा से पूछा है,
وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى واہ سبحان اللہ محبت سے بولو سبحان اللہ اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے یہ کس نے پوچھا اللہ نے تو اگر پوچھنا نہ جاننے کی دلیل ہے تو کیا اللہ نہیں جانتا کہ موسیٰ کی ہاتھ میں چھڑی ہے کیا اللہ نہیں جانتا کہ اس سے پتے جھاڑتے ہیں بکری کو ہانکتے ہیں اللہ نے پوچھا اللہ جانتا اس کے باوجود اس لیے خدا تو جانتا ہے مگر زبان موسیٰ سے سننا چاہتا ہے واہ سبحان اللہ اور شرف ہم کلامی سے مشرف فرمانا چاہتا ہے پتا چلا ہر جگہ پوچھنا نہ جاننے کی دلیل نہیں ہے کبھی پوچھا بہت ساری حکمتوں کے تحت جائے بے شک بے شک لیکن ایسے سوارے سوالوں کو اکٹھا کرو اور آج میری تقریر کے آخری جملے کو کوٹ کرو جو یہ کہے نبی کو یہ نہیں معلوم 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 لاٹھی مت چلاؤ تلوار مت نکالو لفڑا مت کرو بلاؤ کہو بھائی دیکھو ایسا ہے جتنا نبی کو نہیں معلوم ہے اس کی ایک لسٹ بناؤ جو نبی کو نہیں معلوم اس کی لسٹ بناؤ اور اگر اکیلے نہ بنا سکو ادھر ادھر دائیں بائیں سے بلا لو اور اگر بمبئی سے نہ کام چلے ودعو شہداءکم اپنے سارے گرگوں کو بلا لو اور اس پار سے کام نہ چلے تو سات سمندر پار سے بلا لو سب کو بلاؤ اور ایک لسٹ بناؤ اور اس میں لکھو نبی کو یہ نہیں معلوم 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 میری طرف سے ایک شرط ہے سب لکھنا کچھ چھوٹے نہ میری ایک شرط ہے سب لکھنا کچھ چھوٹے نہ اور میری طرف سے مہلت ہے آج کل پرسوں سال دو سال دس سال بیس سال کچھ چھوٹے نا اور جب مکمل ہو جائے تو میرے پاس لے آؤ کیا بات جب مکمل ہو جائے تو میرے پاس لاؤ اے گوئنڈی کے مسلمانوں سنو جملے کو اور میرے اس جملے کو عام کیا جائے یہ لسٹ ہے جو نبی کو نہیں معلوم اور میں سب سے نیچے قرآن کی ایک آیت لکھتا ہوں سبحان اللہ محبت سے بولو یہ اوپر لسٹ ہے جو نبی کو نہیں معلوم اور میں نیچے قرآن کی آیت لکھتا ہوں اللہ فرماتا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ اے رسول آپ کو خدا نے وہ سب بتا دیا جو آپ کو نہیں معلوم ہے تو جب اللہ نے نبی کو وہ سب بتا دیا جو نبی کو نہیں معلوم تو بتاؤ بچا کیا جو نبی کو نہیں معلوم سب معلوم اب بچا کیا جو نبی کو نہیں معلوم اور اگر اب بھی بچائے تو اس کو بچا کر کیوں رکھا ہے اوپر لکھو اگر اب بھی بچا ہے تو بچا کر کیوں رکھا ہے اس کو بھی اوپر لکھو لیکن اب ایک دعویٰ اور ہوتا ہے پکڑا کسی کو کہا بس بات تو صحیح ہے یار تقریر بڑی اچھی ہو رہی ہے مگر یہ فاتحہ قرآن میں کہاں ہے سبیل قرآن میں کہاں ہے یہ کھچڑا قرآن میں کہاں ہے شہادتین کی محفل قرآن میں کہاں اب وہی کرو جو قرآن میں بولو کہا جاتا کہ نہیں کہا جاتا ارے بولے میرے بھائی کہا جاتا کہ نہیں کہا جاتا ہے وہ کرو جو قرآن میں ہے یقیناً سچ ہے جو قرآن میں ہے وہ کرو لیکن ان کا دعویٰ ہے کچھ بھی کوئی کرے تو کہتے قرآن میں کہاں قرآن میں کہاں تو اگر یہی دعویٰ ہے ان کا کہ ہم وہی کریں گے جو قرآن میں ہے تو اگر اپنے دعوے میں سچے ہیں تو مجھے وضو کر کے بتا دیں مجھے وضو کر کے بتا دیں ہاتھ کنگن کو عرصی کیا پڑھے لکھے کو فارسی کیا حضرت مولانا سید شمشاد صاحب قبلہ سے میں کہوں گا آفاق بھائی کو بلاؤ اور مدینہ مسجد سے ایک لوٹے میں پانی منگاؤ شہزادے اعلی حضرت کے سامنے رکھو تبسم صاحب دائیں طرف اور فقیر بائیں طرف اور اعلی حضرت کا شہزادہ یہ اس محفل کا دولہا بیچ میں ہے ہو ہمت تو آ کر وضو کر کے مجھے بتاؤ مگر ایک شرط ہے تمہارا دعویٰ ہے وہی کرو جو قرآن میں ہے تو وضو کرنا تو وہی کرنا جو قرآن میں بے شک
अगर अपने दावे में सच्चे हो तो मुझे वजू करके बताओ। किसी को शौक चर्राया आया कहा मौलाना तुम एक वजू की बात करते हो, मैं तो 40 दिन के चिल्ला में गया था, इतना वजू किया हूँ इतना कि 2 मिनट में करके दिखा दूंगा। लिया लोटा पश्चिम किबला की तरफ मुंह किया, मैंने कहा किबला की तरफ चेहरा बाद में करना, पहले खोलो कुरान और खोल करके दिखाओ कहाँ लिखा है वजू करो तो काबा की तरफ मुंह करो। अलहमदो के अली से लेकर वन्नास के सीन तक कोई माई का लाल दिखा नहीं सकता कि कहीं लिखा हो कि वजू में किबला की तरफ मुंह करो। काहे रुकिए रुकिए, पूरब की तरफ चेहरा कर लिया, अब लगा हाथ का पंजा धुलने। मैंने कहा ठहर जाओ, हाथ का पंजा बाद में धुलना, तुम्हारा दावा है मैं वही करूंगा जो कुरान में है, पहले खोलो कुरान और हमें दिखाओ कहां कुरान में लिखा है कि वजू करने चलो तो हाथ का पंजा धुल लो। सुभान अल्लाह, कुरान में कहीं नहीं लिखा है। अरे रुकिए रुकिए, हमारे खौफ के लिया चुल्लू में पानी, बजाय 3 चुल्लू के एक ही चुल्लू में तीनों कुल्ली कर लिया। मैंने कहा रुक जाओ, कुल्ली बाद में करना, तुम्हारा दावा है हम वो करेंगे जो कुरान में है, खोलो कुरान हमें दिखाओ क्या कुरान में लिखा है कि जब वजू करो तो कुल्ली कर लो। अरे रुकिए रुकिए, लिया चुल्लू में पानी, नाक में पानी डाला और डालने के बाद अभी डालना ही चाहता था, मैंने कहा ठहर जाओ, नाक में पानी बाद में चढ़ाना, तुम्हारा दावा है हम वो करेंगे जो कुरान में है, खोलो कुरान हमें दिखाओ क्या कुरान में लिखा है जब वजू करने चलो तो नाक में पानी डाल लिया करो। अरे गोंडी और बम्बई के सुन्नी मुसलमानों सुनो, कुरान में वजू के ताल्लुक से जो आया है वो ये है, अल्लाह फरमाता है वइज़ा कुमतुम इलस सलाती फ़ग़सिलू वुजूहकुम वअयदियकुम इलल वअयदियकुम इलल मराफ़िक़ ومسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبة। मोहब्बत से बोलो और बुलंद आवाज से बोलो और बुलंद आवाज से बोलो। वजू के ताल्लुक से कुरान में यही आया है कि जब तुम नमाज की तैयारी करो फगसिलु वुजूहकुम अपने चेहरे को धुलो। मोहब्बत से बोलो, मगर बहुत सारे लोग यहाँ हाजिर हैं जिनको वजू का तरीका नहीं मालूम। वजू में चेहरा कितना धुलोगे, पेशानी में बाल निकलने की जगह से लेकर ठोड़ी के नीचे तक और एक कान के लौ से लेकर दूसरे कान के लौ तक के बाल के बराबर भी कोई हिस्सा बाकी न रह जाए। मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। चलो वजू में चेहरा धुल लिए, ए कुरान अब क्या करें, वाई दिया कुम कुरान फरमाता है जब तू नमाज की तैयारी करो तो अब अपने हाथ को धुलो। या अल्लाह, हाथ तो उंगली से लेकर यहाँ तक कहा जाता है। अरे बोलो है कि नहीं है, ये भी हाथ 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 है, बोलो यहाँ तक हाथ बोला जाता कि नहीं बोला जाता है। ए कुरान हम धुले हाथ को कितना, इलल मराफिक सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कोहनियों तक, कोहनियों समेत। चलो चेहरा धुले, कुरान ने बताया हाथ धुलो, कुरान ने बताया अब क्या करें, वमसहु बिरूसिकुम अपने सर का मसा करो। सुभान अल्लाह, हाथ में पानी लो, हाथ को तर करो और सर के ऊपर फेर दो, इसी को मसा कहा जाता है। मोहब्बत से बोलो मसा तो करें, वारजोला कुमिल काबैन और अपने पैर को धुलो तखनों समेत। चार चीज का बयान कुरान में है कि जब वजू करो तो चेहरे को धुलो, हाथ को धुलो, सर का मसा करो, पैर को धुलो। तो जब कुरान में चार का बयान तो कुल्ली क्यों, वाह क्या बात है, नाक में पानी क्यों, किबला की तरफ चेहरा क्यों, हाथ का पंजा धुले क्यों। अगर तुम अपने दावे में खड़े हो, सच्चे हो, वही करो जो कुरान में है, तो चार करो, कुल्ली मत करो, नाक में पानी मत डालो, हाथ का पंजा मत धुलो। गोइंडी का आला हजरत का दीवाना तड़पेगा, कहेगा रे हजरत बात ये है कि चार का बयान कुरान में है और बाकी का बयान हदीसे रसूले अनाम में है, हदीसे रसूले अनाम में है। और हम सुन्नी हैं, हम जन्नती हैं, हम कुरान में जो है वो भी करेंगे और हदीसे रसूले अनाम में जो है वो भी करेंगे इंशाल्लाह। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, बेशक सुभान अल्लाह, कि जो कुरान में है वो भी करो
और जो हदीसे रसूल अनाम में है वो भी करो। अरे बात समझ में आई कि नहीं आई? मोहब्बत से बोलो। लेकिन टाइम तो करीब करीब खत्म हो रहा है, इंशाअल्लाह इसकी बाकी गुफ्तगू जो रह जाती है आने वाली तकरीरों में इंशाअल्लाह मौला ताला किसी मौके से फकीर इसको बयान करेगा। लेकिन मैं अर्ज यह करना चाहूंगा, बताना यह चाहूंगा, शरीयत की दलील खाली दो नहीं है, पैगाम लेकर जाओ, शरीयत की दलील चार है। बेशक कुरान शरीयत की दलील है, हदीस शरीयत की दलील है, और बज़ाहिर कुरान और हदीस में ना मिले तो उम्मत का इजमा देखा जाएगा। जिस मसले पर उम्मत का इत्तेफाक हो जाए वो भी शरीयत की दलील है। इसलिए कि नबी फरमाते हैं ला तजतमे उम्मती अला दलाला, मेरी उम्मत गुमराही पर इत्तेफाक नहीं कर सकती है। और किसी मसले पर इजमा ना मिले तो कयास भी शरीयत की दलील है, मगर ये कयास लूली लंगड़ी फिक्र मुजखरफ नहीं, वही कयास शरीयत की दलील है जिसकी असल कुरान में हो या हदीस रसूल अना। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह का इरशाद, खुदा का फरमान, ला यस्तवी अस्हाबुन नारी व अस्हाबुल जन्ना, जन्नती और जहन्नमी बराबर नहीं है, जो जन्नती है वही कामयाब है, अहले सुन्नत वल जमात यही फिरका नाजिया है, यही जन्नती फिरका है। और आज हम नमाज रसूल की महफिल में बैठे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम जन्नती और जन्नती नौजवानों का सरदार रसूल का नवासा, रसूल का नवासा जन्नती नौजवानों का सरदार है। याद रखना आज के इस महफिल को, आज का ये पैगाम कि फिरका नाजिया अहले सुन्नत वल जमात है, जिसकी तरवीजो इशाअत और जिसका पैगाम आला हजरत इमाम अहले सुन्नत फादिल बरेलवी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने दिया, करीब है कि खुलफाए राशिदीन और सरकार के खुलफा का बयान इंशाअल्लाह आगे होगा, उसके बाद फजाइल अहले बैत शहादत का तफसीली किया जाएगा इंशाअल्लाह मौला ताला 10 तारीख तक के शहादत के सारे वाकयात, उसके असरार, उसके रुमूज पर मुकम्मल गुफ्तगू की जाएगी। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलाम वालेकुम। ये पेशकश है रजा एंटरप्राइजेस की। हमारा पता है रजा एंटरप्राइजेस, दुकान नंबर 3, छोटा सोनापुर, नजद अकबर पीर भाई कॉलेज, मौलाना शौकत अली रोड, मुंबई नंबर 8, टेलीफोन नंबर 2309162 9।